अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर मुनीर अवान आपसे मुखातिब हूँ। बदलते हुए मौसम, गर्मी से गर्म मरतूब और ठंडे मौसम की तरफ हम जा रहे हैं। सितंबर की आखिरी दहाई शुरू होने को है। एहतियाती तदाबीर आपकी खिदमत में पेश हैं, जिसकी वजह से हम सांस की एलर्जी यानी खांसी की सूरत में जो रूनुमा होती है उससे, और जिस्म की एलर्जी जो खारिश की सूरत में रूनुमा होती, इन दोनों से अपने आप को महफूज कर पाएंगे। घर में मौजूद पानी के पाइप अगर कोई लीक कर रहे हैं तो उनकी रिपेयर करवा लें। वॉशरूम को, गुसल खानों को खुश्क रखें। अगर नमी ज़्यादा होगी तो इससे दो नुकसानात, नंबर एक तो ये कि फंगस होगी जो कि फेफड़ों की खारिश, फेफड़ों की एलर्जी और सोजिश हवा की नालियों की और जिस्म पे खारिश की सूरत में रूनुमा होकर तकलीफ पहुंचाएगी। मज़ीद ये कि अगर पानी कहीं खड़ा होगा तो डेंगू मच्छर के लार्वा वहाँ नशोनुमा पाएंगे। मलेरिया या डेंगू तकलीफ दे हो सकता है। इसके अलावा बेडरूम में कालीन ना बिछाए जाएं, पर्दे इनका ख्याल किया जाए, इनके पीछे भी मच्छर छुप सकते हैं। कालीन की सफाई जहां कहीं भी है मौजूद हो, वैक्यूम क्लीनर से इस अंदाज में की जाए कि वो डस्ट सांस के जरिए बच्चों और बड़ों को सांस की, हवा की नालियों की सोजिश, एलर्जी ना करें या जिस्म पे खारिश की सूरत में खारिश रूनुमा ना करें। घर में जो पालतू परिंदे या जानवर हों उनके थूक, फुजला और उनके बालों से सांस की एलर्जी और जिस्म पे खारिश रूनुमा हो सकती है, उनसे बचते रहेंगे। कुछ परफ्यूम, पाउडर, टेल्कम पाउडर, जिस्म पे लगाने वाले मुख्तलिफ डीओड्रेंट्स भी खारिश का सबब और हवा की नालियां जो फेफड़ों में होती हैं उनकी सोजिश का सबब बन के खांसी की शिकायत में इजाफा कर सकते हैं। इसके अलावा धूप से बचा जाए, धुएं से बचा जाए। धुएं से बचने के लिए धुआं और स्मोग अगर रूनुमा हो फॉग के साथ तो प्रॉपर मास्क का इस्तेमाल किया जाएगा। इसके अलावा जब मौसम की शिद्दत में इजाफा होगा ठंड में, तो हीटर में ड्राई हीट का इस्तेमाल बिल्कुल ना किया जाए। जिस कमरे में अंगीठी या हीटर जलाया जाए वहां पे उसके ऊपर पानी का खुले मुंह वाला देगचा भर के खुला रख दिया जाए, ऊपर से ढकना नहीं है, ताकि वेट हवा पूरे जिस्म में, पूरे पूरे के पूरे कमरे में जो गर्म हवा फैले वो गर्म मरतूब हवा हो, उसमें पानी के बुखारात मौजूद हों, ताकि वो सांस की एलर्जी या जिस्म पे खारिश की सूरत में रूनुमा ना हो। इसके अलावा कुछ दवाएं ऐसी हैं जो ख्याल से इस्तेमाल की जाएं, जो हवा की नालियों की सोजिश करके सांस की एलर्जी में या जिस्म की खारिश में इजाफा कर सकती है। यानी डॉक्टर से दवा लिखवाई जाए। डॉक्टर्स की खिदमत में गुजारिश है कि जो दोस्त अहबाब मलेरिया या डेंगू बुखार को सस्पेक्ट कर रहे हो वो पहले से जारी एंटी कोगुलेंट दवाइयाँ, एस्कार्ड वगैरह और स्टीराइड को ख्याल से इस्तेमाल करवाएं कि डेंगू बुखार भी हो सकता है। डेंगू बुखार को बाकी बुखार से अलग करने के लिए सीबीसी चेक करवा ली जाए। डब्बे में बंद मौजूद जो ग़िज़ाएं इस्तेमाल की जाती हैं, जैसे चिकन के नगेट्स हैं, मुख्तलिफ कंपनीज़ के हैं, या और जितनी भी बंद ग़िज़ाएं आती हैं उनमें उन ग़िज़ाओं को ज़्यादा देर तक महफूज रखने के लिए उनमें जो केमिकल डाले जाते हैं उससे भी हवा की नालियों की, फेफड़ों में सोजिश यानी सांस की एलर्जी, खांसी या जिस्म पे खारिश की सूरत में तकलीफ का बायस बन सकते हैं। बच्चे जब पढ़ने के लिए जाएं कहीं भी, जैसे कुरान पाक पढ़ने जाते हैं या ट्यूशन का फैशन है पाकिस्तान में, तो बच्चों को आम तौर पे नीचे बिठाया जाता है। उनके लिए
اگر والدین کچھ ایسا اہتمام کریں کہ ایک چھوٹی سی گدیلی پرانے کپڑوں کی یا نئے کپڑوں کی بنا کے دے دیں تاکہ وہ مسجد میں جا کے اپنے نیچے بچھا لیں یا ٹیوشن پہ جا کے اپنے نیچے بچھا لیں، تاکہ جس صف پہ، جس کپڑے پہ، جس چٹائی پہ استاد یا استانی صاحبہ نے انہیں بٹھایا، نیچے سے ٹھنڈک چڑھ کے بچے کو نزلہ، کھانسی، بخار اور جسم پہ خارش رونما نہ ہو۔ یہ احتیاطی تدابیر ہیں، ان پہ اگر ہم عمل کریں گے تو کھانسی سے اور خارش سے اپنے بچوں کو محفوظ کر پائیں گے۔ تھینک یو ویری مچ فار لسننگ۔